अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी तैयारी अनअकैडमी प्लस से करिए। अनअकैडमी की लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करिए, अपना एग्जाम चूज करिए और उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर करने के बाद आपको रेफरल कोड की जगह डिस्काउंट कोड एंटर करना है PMYT। ये डिस्काउंट कोड एंटर करते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये डिस्काउंट कोड पूरे अनअकैडमी पर वैलिड है। भले ही आप यूपीएससी, एसएससी, बैंक, CDS, NDA, स्टेट पीएससी, यूजीसी, IIT, नीट किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, PMYT ये डिस्काउंट कोड लगाइए, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। वेलकम गाइस, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। सबकी प्रिपरेशन काफी ज्यादा अच्छी चल रही होगी। तो गाइस, जब से यहाँ पे आरआरबी ने एनटीपीसी सीपीटी 1 का रिवाइज रिजल्ट रिलीज किया है, तब से काफी सारे कैंडिडेट्स का ये क्वेश्चन है कि टाइपिंग टेस्ट कौन सी पोस्ट के लिए यहाँ पे कंडक्ट कराया जाएगा और वो पोस्ट कौन से लेवल के अंदर आती है। साथ ही गाइस, यहाँ पे ये बात करेंगे कि टाइपिंग टेस्ट के जो मार्क्स है वो आपके ऐड होंगे फाइनल मेरिट लिस्ट के अंदर या फिर नहीं होंगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये देख लेते हैं कि कौन से लेवल के लिए यहाँ पे कौन सी पोस्ट में टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। सबसे पहले लेवल 2 की बात करेंगे। आप देख सकते हैं लेवल 2 के अंदर ये 4 पोस्ट हैं, जिनमें से यहाँ पे जूनियर किलर कम टाइपिस्ट की पोस्ट, अकाउंट्स किलर कम टाइपिस्ट, जूनियर टाइम कीपर की पोस्ट, जो ये 3 पोस्ट हैं, इन तीनों पोस्ट के ऊपर आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। अब रही बात ट्रेन किलर की, तो इसके लिए कोई भी आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट नहीं होगा। बात करेंगे कॉमर्शियल कम टिकट किलर की, तो इसके लिए भी आपका कोई भी टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट नहीं होगा, यानी कि लेवल 3 की जो पोस्ट है, इसमें एक ही पोस्ट है, इसके ऊपर टाइपिंग टेस्ट नहीं कंडक्ट कराया जाएगा। आगे बात करेंगे गाइस ट्रैफिक असिस्टेंट की। ट्रैफिक असिस्टेंट यहाँ पे लेवल 4 की पोस्ट है, इसके लिए भी यहाँ पे कोई भी टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। अब बात करेंगे गाइस गुड्स कार्ड। यहाँ पे लेवल 5 की बात करते हैं, तो लेवल 5 के अंदर गुड्स कार्ड और सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क के लिए कोई भी टाइपिंग टेस्ट नहीं कंडक्ट कराया जाएगा। सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए, जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट और सीनियर टाइम कीपर, इन तीनों पोस्ट के लिए आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। लेवल 6 की जो दोनों पोस्ट हैं, जिसमें कमर्शियल अप्रेंटिस है, स्टेशन मास्टर है, इन दोनों पोस्ट के लिए ही आपका टाइपिंग टेस्ट यहाँ पे कंडक्ट नहीं कराया जाएगा। अब गाइज यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जो आपकी ये 6 पोस्ट है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सीनियर किलर कम टाइपिस्ट है, जूनियर अकाउंट्स असिस्टेंट कम टाइपिस्ट है और सीनियर टाइम कीपर, ये तो लेवल 5 के अंदर आ रही है। और लेवल 2 के अंदर आ रही है यहाँ पे जूनियर किलर कम टाइपिस्ट, अकाउंट्स किलर कम टाइपिस्ट और जूनियर टाइम कीपर। तो टोटल ये 6 पोस्ट हैं, जिनमें लेवल की बात करेंगे तो सिर्फ 2 ही लेवल है, लेवल 2 और लेवल 5। इन 2 लेवल के लिए आपका टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये जो टाइपिंग टेस्ट होगा, ये क्वालिफाइंग नेचर का होगा या फिर इसके मार्क्स आपके जुड़ेंगे। तो गाइज आप देख सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर क्लियरली लिखा हुआ है कि जो टाइपिंग टेस्ट होगा, ये यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होगा। इसके जो आपके मार्क्स हैं वो यहाँ पे नहीं जुड़ेंगे, लेकिन आपको ये जो टेस्ट है इसको पास करना होगा। जब आप ये पास करेंगे तभी यहाँ पे आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट है उसके अंदर नाम आएगा। अब बात कर लेते हैं टाइपिंग टेस्ट के अंदर स्पीड की और फॉन्ट की। तो सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे, जिन भी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे इंग्लिश चुनी है, इंग्लिश को टाइपिंग के अंदर चुना है, मतलब वो टाइपिंग इंग्लिश मोड के अंदर करेंगे, तो यहाँ पे 30 वर्ड्स पर मिनट आपकी स्पीड यहाँ पे होनी चाहिए, तभी आप लोग इसके क्वालिफाई कर पाएंगे। अब बात करेंगे हिंदी की, तो यहाँ पे आपकी 25 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए। पर्सनल कंप्यूटर पे होगी विदाउट एडिटिंग टूल और स्पेलिंग चेक फैसिलिटी के। आपको कोई भी एडिटिंग टूल नहीं मिलेगा, यानी आप बैक स्पेस नहीं कर पाएंगे। आपकी यहाँ पे कोई भी स्पेलिंग चेक फैसिलिटी आपको नहीं मिलेगी। तो आपकी इतनी जो स्पीड है यहाँ पे 30 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश में और 25 वर्ड्स पर मिनट हिंदी में, ये होनी चाहिए, तभी आप लोग आगे की इसे क्वालिफाई करेंगे, तो ही फाइनल मेरिट लिस्ट के अंदर आपका नेम यहाँ पे आएगा। यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि द मेरिट विल बी ड्रॉन ओनली फॉर द कैंडिडेट्स क्वालिफाई इन टीएसटी और टीएसटी एग्जाम्प्टेड पीडब्ल्यूडी। देखिए जो कैंडिडेट्स है पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट, उनको यहाँ पे जो कि 40% जिनकी परमानेंट डिसेबिलिटी है, उन कैंडिडेट्स को यहाँ पे इस टाइपिंग टेस्ट लेने की जरूरत नहीं है। उनको एक कॉपी लगानी पड़ेगी, स्कैन कॉपी, जिसके अंदर लिखा होगा कि वो लोग मेडिकल बोर्ड से उन्हें मिलेगी, जिसमें यहाँ पे उन्हें सर्टिफिकेट दिया जाएगा कि ये लोग कॉम्पिटेंट नहीं है यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट देने के लिए। तो उन लोगों को यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। फिर आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है इससे रिलेटेड भी। तो अब यहाँ पे वो कैंडिडेट्स जो कि यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे, उन्हीं की परफॉर्मेंस जो सेकंड स्टेज सीबीटी में होगी, उसी के बेसिस पे यहाँ पे फाइनल मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और सिलेक्शन आपका यहाँ पे होगा। गाइस होप तो आपको ये सारी चीजें यहाँ पे क्लियर हो गई होंगी टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड। और कोई भी आपको फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी चीजें आप पढ़ के इसमें भी अपने आप देख सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप इसको खुद भी पढ़ सकते हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। चलिए गाइस, साथ ही दोस्तों अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आप अपनी प्रिपरेशन अनअकैडमी प्लस के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आप लोग पीएमवाईटी कोड का यूज कर सकते हैं। गाइस पीएमवाईटी कोड जितनी भी कैटेगरीज है अनअकैडमी आपके ऊपर, उन सभी के लिए वैलिड है, वेदर इट इज यूपीएससी, एसएससी, बैंक, रेलवे, सीडीएस, एफकेट, सीएपीएफ, स्टेट पीएससी, यूजीसी नेट, आईआईटी, जेईई, नीट। तो अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप अपनी प्रिपरेशन अनअकैडमी प्लस के साथ कंटिन्यू कर सकते हैं और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आप लोग पीएमवाईटी कोड का यूज कर सकते हैं। चलिए गाइस फिर मिलते हैं।